ਜਥੇਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਦੇ ਕਤਲ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਬੋਲੇ ਤਖਤ ਸ੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਜਥੇਦਾਰ ਕੌਂਕੇ ਕਤਲ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ ਲਈ ਮਾਹਰਾਂ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਗਠਿਤ। ਡਿਬਰੂਗੜ੍ਹ ਜੇਲ੍ਹ ਤੋਂ ਵਾਰਿਸ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੇ ਆਗੂ ਭਾਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਾਥੀ ਸਿੰਘ ਬਾਰੇ ਵੱਡੀ ਖਬਰ। ਸਾਬਕਾ ਜਥੇਦਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਫਰਜ਼ੀ ਐਨਕਾਊਂਟਰ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਤਖਤ ਸ੍ਰੀ ਦਮਦਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਬਿਨਾਂ ਨਾਂ ਲਏ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਗੰਭੀਰ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ 25 ਸਾਲ ਤੱਕ ਕੌਂਕੇ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਮਿੱਟੀ ਵਿੱਚ ਪਈ ਰਹੀ, ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਜਾਂਚ ਨਾ ਹੋ ਪਾਈ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਗਿਆਨੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੌਜੂਦਾ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਇਸ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੇ, ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵਾਂਗ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਗਲਤੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਠੋਸ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਕੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇ। ਉਧਰ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਇੱਕ ਵਫਦ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਸੌਂਪ ਕੇ ਜਥੇਦਾਰ ਕੌਂਕੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਖਿਲਾਫ਼ ਸਖ਼ਤ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਥੇਦਾਰ ਕੌਂਕੇ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂ ਭਾਈ ਮੋਹਕਮ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਭੌਮਾ, ਭਾਈ ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਬਠਿੰਡਾ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਕੱਤਰੇਤ ਵਿੱਚ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਸੌਂਪਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਜਥੇਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ 'ਤੇ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਤਲਬ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਰਹੂਮ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਤੋਂ ਪੰਥ ਰਤਨ ਅਤੇ ਵੱਖਰੇ ਕੌਮ ਐਵਾਰਡ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਦੀ ਵੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 1997 ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣੀ ਸੀ। 1998 ਵਿੱਚ ਤਤਕਾਲੀ ADGP BP ਤਿਵਾੜੀ ਅਧੀਨ ਸਾਬਕਾ ਜਥੇਦਾਰ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਦੇ ਫਰਜ਼ੀ ਐਨਕਾਊਂਟਰ ਦੀ ਜਾਂਚ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸਨ। ADGP ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਿਪੋਰਟ 1999 ਵਿੱਚ ਸੌਂਪ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਥੇਦਾਰ ਕੌਂਕੇ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਜਾਂਚ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਗਲਤ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੂੰ ਇਨਾਮ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਦਿੱਤੇ ਗਏ। ਇਹਨਾਂ ਪੁਲਿਸ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਰਿਪੋਰਟ ਵਿੱਚ ਤਤਕਾਲੀ DGP KPS ਗਿੱਲ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਵੀ ਸਵਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਪਰ 24 ਸਾਲ ਇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਨੂੰ ਨਸ਼ਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ 13 ਸਾਲ ਤੱਕ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਰਹੀ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਨ। 10 ਸਾਲ ਤੱਕ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਨ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਰਿਪੋਰਟ 'ਤੇ ਕੋਈ ਐਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਬੀਤੇ ਹਫ਼ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਜਥੇਦਾਰ ਨੇ 24 ਸਾਲ ਬਾਅਦ BP ਤਿਵਾੜੀ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਨੂੰ ਜਨਤਕ ਕਰਕੇ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਗਿਆਨੀ ਰਘਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਭੇਜੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਲਾਹ ਲੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ। 1 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖ਼ਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਭਾਈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕੌਂਕੇ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ ਵੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਮੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਭਾਈ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੌਂਕੇ ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਭਜਨੀਕ ਗੁਰਸਿੱਖ ਸਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ 1993 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤਤਕਾਲੀਨ ਅਫਸਰ ਸੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਹ ਕੋਹ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਿਆ ਸੀ, ਜਗਰਾਉਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਕੌਂਕੇ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੈਰਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਲਿਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸ੍ਰੀ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਭਾਈ ਕੌਂਕੇ ਸੰਤ ਗਿਆਨੀ ਬਾਬਾ ਸੁੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਮਹਾਨ ਭਜਨੀਕ ਸਾਧੂ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਭਾਈ ਇੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਸੀ, ਬਦਨੀ ਕਲਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੀ। ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਭੋਗ ਪੈਂਦਾ ਸੀਗਾ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਜਾਤੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਹੈਗੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਭੋਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੁਝ ਹੀ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਬਾਹਾਂ ਲਾਰ ਲਾਰ ਕੇ ਭਾਈ ਕੌਂਕਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਉਦੋਂ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਅਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭੋਗ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਰਦਾਸ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ। 25 ਸਾਲ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਭਾਈ ਕੌਂਕੇ ਦੀ, ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਅਲਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੂੜ ਫੱਕਦੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਉਹ ਫਾਈਲ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੀ ਗਰਦ ਝਾੜਨ ਦਾ ਵੀ ਯਤਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਵੀ ਗਰਦ ਝਾੜ ਕੇ ਦੇਖ ਲਈਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕੀ, ਅਤੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇਣੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜੋ ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਪਾਸੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੀ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹ ਉਸ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੇ, ਅਤੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਡੈਥ ਵੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੰਕੇਤਕ ਸਜ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੋਰਟ ਵੱਲੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦਵਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਫਾਈਲ ਆ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲੀ ਸੀ, ਐਸਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਪਾਸੇ ਰੱਖ ਕੇ, ਅਤੇ ਮੌਜੂਦਾ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਤਿਵਾੜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰੇ, ਅਤੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲ ਸਕੇ।
जथेदार गुरदेव सिंह कौंके दे कतल मामले विच जथेदार श्री अकाल तख्त साहिब वालों किए गए आदेश अनुसार कानूनी कार्रवाई करने लिए श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी वालों कानूनी माहरां दी 5 मैंबरी कमेटी का गठन किया गया है। सीनियर एडवोकेट सरदार पूर्ण सिंह हुंदल की अगवाई विच बनाई गई इस कमेटी विच पंजाब ते हरियाणा हाईकोर्ट के एडवोकेट पुनीत कौर सेखों, जलंधर के सबका जिला अटर्नी एडवोकेट बलतेज सिंह ढिल्लों, हुशियारपुर के सबका जिला अटर्नी एडवोकेट अमरजीत सिंह धामी और श्रोमणी कमेटी मैंबर एडवोकेट भगवंत सिंह सियालका शामिल किए गए हैं। श्रोमणी कमेटी दफ्तर तो जारी किए गए बयान विच श्रोमणी कमेटी के प्रधान एडवोकेट हरजिंदर सिंह धामी ने जानकारी सांझी की है। एडवोकेट धामी ने दस्सिया कि बीते दिनी श्री अकाल तख्त साहिब के जथेदार ज्ञानी रघबीर सिंह वालों जथेदार कौंके के कतल संबंधी दोषियों खिलाफ़ कानूनी कार्रवाई करने लिए श्रोमणी कमेटी को कहा गया है। इस पर तुरंत अमल करद एडवोकेट भगवंत सिंह सियालका और भाई गुरचरण सिंह गरेवाल को जथेदार कौंके के परिवार नाल मुलाकात करने वास्ते भेजा गया सी। हुण इस मामले संबंधी एक उच्च पद्धरी कानूनी कमेटी बनाई गई है। उन्होंने दस्सिया कि श्रोमणी कमेटी जथेदार गुरदेव सिंह कौंके के कातलों विरुद्ध पुख्ता कार्रवाई को अमल में लियावेगी। एडवोकेट धामी ने कहा कि बनाई गई एक कमेटी श्री अकाल तख्त साहिब वालों भेजी गई IPS BP तिवाड़ी वाली रिपोर्ट की मुकम्मल घोख करके कानूनी कार्रवाई करेगी। उन्होंने स्पष्ट किया कि इस संबंध में कोई ढील नहीं रहन दी जाएगी और एक मिसाली कार्रवाई यकीनी बनाई जाएगी। भाई अमृतपाल सिंह दे नाल डिब्रूगढ़ जेल विच बंद सरदार कुलवंत सिंह राउके जो 6 दिन के पैरोल ते हन अते जिन्हां नूं पंजाब सरकार ने मोगा दे CIA स्टाफ विच रख्या होया है, अज श्रोमणी अकाली दल अमृतसर दे प्रधान सरदार सिमरनजीत सिंह मान मैंबर पार्लीमेंट सरदार कुलवंत सिंह राउके नूं मिलन पहुंचे। उन्हां दा हाल चाल जानन लई आए सरदार मान नूं मोगा पुलिस अधिकारियों वालों मिलन नहीं दिता गया। सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने इस ते निराशा जताई है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आबकारी नीति मामले विच इनफोर्समेंट डायरैक्टोरेट वालों जारी तीजे समन ते भी अज पेश नहीं हुए अते उन्होंने जांच एजेंसी के नोटिस नू गैर कानूनी दसते हुए लिखती जवाब भेजा। आम आदमी पार्टी नाल जुड़े सूत्रों ने जानकारी सांझी की है। आम आदमी पार्टी ने कहा कि केजरीवाल एजेंसी नाल सहयोग करने लई तैयार हैं पर यह समन उन्होंने गिरफ्तार करने के इरादे नाल भेजे गए सन। पार्टी ने कहा कि चोणां तो ठीक पहला नोटिस क्यों भेजा गया है, नोटिस केजरीवाल नूं चोण प्रचार तो रोकने की कोशिश है। दस दिए कि अरविंद केजरीवाल नूं बुधवार नूं ED ने आबकारी नीति नाल जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले विच पूछगिछ लई बुलाया सी। आप कन्वीनर केजरीवाल नूं ED वालों यह तीजा नोटिस है। इस तो पहला ED ने उन्होंने 2 नवंबर और 21 दिसंबर नूं पेश होने लई समन जारी किए सन पर केजरीवाल ED सामने पेश नहीं हुए। श्री मुक्तसर साहिब जिले के पिंड कोटली संगर के रहने वाले जशनप्रीत सिंह बराड़ ने कैनेडियन पुलिस विच भर्ती होकर पंजाब का नाम रोशन किया है। अपने पिता के नक्शे कदमों से चलदियां जशनप्रीत ने अपने पिता वांग पुलिस विच भर्ती होकर समाज की सेवा करन दा सुपना देखा और अपनी मेहनत नाल इस नूं पूरा भी किया। जशनप्रीत सिंह के पिता पंजाब पुलिस विच सहायक सब इंस्पैक्टर के अहुदे तो सेवा मुक्त हुए हैं। उन्होंने दस्सिया कि जशनप्रीत का बचपन तो ही सुपना सी कि वह पुलिस विच भर्ती होकर समाज की सेवा करे, जिसनों उसने पूरा भी किया है। कनेडा विच फैडरल करैक्शनल अफसर बन के उसने ना सिर्फ अपने मापिया का सगों अपने जिले का भी नाम रोशन किया है। उन्होंने दस्सिया कि जशनप्रीत ने 2017 डेरा भाई मस्तान सीनियर सैकेंडरी स्कूल जिला श्री मुक्तसर साहिब तो कमर्स विच 12वीं की प्रीख्या पास की। इस मगरों उचेरी सिक्ख्या लई कनेडा चला गया। 2021 उसनू कनेडा की PR मिल गई। इस मगरों जशनप्रीत ने दिन रात मेहनत की 21 दिसंबर 2023 नू अपनी सिखलाई पूरी करने मगरों पीस अफसर का अहुदा हासिल किया। सुप्रीम कोर्ट ने हिडनबर्ग रिसर्च के दोषों से SEBI की जांच में दखल देने तो इनकार कर दिता है। 3 जजों की बैंच ने अडानी समूह विरुद्ध हिडनबर्ग रिसर्च के दोषों नाल जुड़े मामले में अपना फैसला सुनाया है। अदालत ने 22 मामलों की जांच SEBI नूं सौंपी सी, जिस विच 2 दी जांच अजे बाकी है। अदालत ने SEBI नूं 3 महीनों के अंदर लंबी जांच पूरी करन दा निर्देश भी दिता है। अडानी समूह नूं वड्डी राहत दिंदे हुए सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार नूं कहा कि यह रेगुलेटरी शासन के दायरे विच नहीं आ सकता अते हिडनबर्ग रिपोर्ट जां इस तरह की कोई भी चीज़ वक्री जांच के आदेश का आधार नहीं हो सकती। अदालत ने कहा कि SEBI कानून मुताबक अपनी जांच जारी रखेगा। शिखरली अदालत ने कहा कि यह साबित करने का कोई आधार नहीं है कि SEBI कार्रवाई करने विच ढिल वरत रही है। इस तो इलावा अदालत ने कहा कि फिलहाल केस SIT नूं ट्रांसफर करने का कोई आधार नहीं है। यह फैसला भारत के चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड, जस्टिस SEBI पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की 3 मैंबरी बैंच ने दिता। चीफ जस्टिस ने कहा कि SEBI नूं FPI और LODR नियमों विच सोधां नूं रद्द करने लई निर्देश देने का कोई जायज़ आधार नहीं है।
सेबी ने 22 भी मामलों में जांच पूरी कर ली है। सॉलिसिटर जनरल ने भरोसे को ध्यान में रखते हुए कहा कि असी सेबी को 3 महीनों के अंदर होर 2 मामलों में जांच पूरी करने का निर्देश देंगे हाँ। इस तो पहला हिडनबर्ग केस में सुप्रीम कोर्ट के अनुकूल फैसले की उम्मीद में बुधवार को अडानी समूह के शेयर में 10% तक का वाधा होया सी। 10 स्टॉकों के समूह में अडानी एनर्जी सल्यूशन सब तो वह 10% का वाधा होया, जबकि अडानी टोटल गैस में 8% और NDTV के शेयर में 7% का वाधा होया। जिक्रयोग है कि हिडनबर्ग की रिपोर्ट में अडानी ग्रुप के शेयर कीमतों में कथित हेराफेरी करने का दोष है। श्री मुक्तसर साहिब के हलका गिदड़बाहा में एक निहंग अणपछाते लोगों ने डंडे नाल कुट कुट के मौत के घाट उतार दिता। मृतक निहंग सिंह जसवीर सिंह बग्गा वासी हुसनर ने गिदड़बाहा के मलोट रोड से झोपड़ी बना के पिछले कुछ दिनों तो आन जाने वाले लोगों को लंगर छका रहा है। बीती रात जदों 2 अणपछाते व्यक्ति आए तो उक्त निहंग ने उन्होंने लंगर छकन लिए कहा, पर उक्त अणपछाते व्यक्तियों ने लंगर छकन की बजाय निहंग सिंह नूं बाहर आने लिए कहा। जदों निहंग अपनी झोपड़ी चो बाहर आया तो उक्त व्यक्तियों ने उसते हमला कर दिता। उन्होंने निहंग सिंह नूं बेरहमी नाल कुट कुट के मार दिता। मृतक के 3 बच्चे हैं। इस घटना की सूचना मिलदिया ही पुलिस ने मौके पर पहुँच के लाश को कब्जे में लैके जांच शुरू कर दी है। भारतीय कुश्ती विच चल रहे संकट ने अज उस समय नवा मोड़ लै लिया जदों सैकड़े जूनियर पहलवान अपने करियर के एक महत्वपूर्ण साल के नुकसान के विरोध में जंतर मंत्र से इकट्ठे होए और इसलिए चोटी के पहलवान बजरंग पूनिया साक्षी मलिक और विनेश फोगाट को जिम्मेवार ठहराया। जूनियर पहलवान उत्तर प्रदेश हरियाणा और दिल्ली के वख-वख हिस्सों तो बसों राही पहुंचे। इन्हां विचों लगभग 30 बागपत के छपरौली विच आर्य समाज के अखाड़े के सन, जबकि कई नरेला की वीरेंद्र कुश्ती अकैडमी के भी सन। सुरक्षा कर्मचारियों को उन्होंने काबू करने में बहुत मुश्किल आई। ये जूनियर पहलवान बजरंग पूनिया साक्षी मलिक और विनेश फोगाट के विरुद्ध नारेबाजी कर रहे सन। उन्होंने तीनों पहलवानों दी तस्वीरों वाले बैनर फड़े हुए सन और इसके कैप्शन में लिखा सी, कर दिया देश की कुश्ती को बर्बाद। भारतीय कुश्ती फैडरेशन के नवे अहदेदारां की चोण तो तुरंत बाद कौमी अंडर 15 और अंडर 20 चैंपियनशिप गोंडा च करवाउण दा फैसला किया गया सी, जिस तो बाद मंत्रालय ने फैडरेशन नूं मुअत्तल कर दिता और टूरनामेंट भी रद्द हो गए। प्रदर्शनकारी पहलवानों ने मांग की है कि मुअत्तल WFI नूं बहाल किया जाए और एडहाक कमेटी नूं भंग किया जाए। कई प्रदर्शनकारी पहलवानों नूं आखिरी बार जूनियर पद्धर ते खेडण दा मौका मिलिया सी। इस प्रदर्शन च पहुंचे जूनियर पहलवानों का कहना है कि उत्तर प्रदेश के 90% तो वध अखाड़े इस प्रदर्शन विच साडे नाल हन। एक पासे सिर्फ 3 पहलवान हन अते दूजे पासे लखां हन। उन्हां दा कहना है कि इन्हां 3 पहलवानों ने देश के लखां पहलवानों का करियर बर्बाद कर दिता। उन्हां कहा कि इन्हां लोगों के मन में कौमी पुरस्कार का कोई सतिकार नहीं है और उन्हां नूं सड़क ते सुट रहे हैं। बजरंग अते विनेश ने अपने सरकारी सन्मान वापस कर दिते हैं। उन्हां कहा कि ये 3 पहलवान कहते हैं कि उन्हां दी लड़ाई महिला अते जूनियर पहलवानों लई है, पर उन्होंने लखां दा करियर बर्बाद कर दिता है। प्रदर्शनकारी जूनियर पहलवानों का कहना है कि बजरंग पूनिया अते साथी महिला पहलवानों का यह प्रदर्शन WFI विच चोटी की नौकरी प्राप्त करना है। एक बार अजिहा होने तो बाद उन्हां दा सारा प्रदर्शन रुक जाएगा। जिक्रयोग है कि भारतीय कुश्ती फैडरेशन के सबका मुख ब्रिज भूषण शरण सिंह ते जिनसी शोषण के दोषों को लैके 3 चोटी के पहलवानों ने जंतर मंत्र ते धरना दिता सी। उस समय किसान जथेबंदियां समाज सेवकां सियासतदाना महिला संगठनां अते पहलवानां ने उन्हां दा समर्थन कीता सी। कौमी कैंप अते मुकाबले जनवरी 2023 तो रुके हुए हैं। WFI नूं 2 वार मुअत्तल किया गया है अते एक एडहाक कमेटी खेड दा आयोजन कर रही है। आर्य समाज अखाड़े दा कहना है कि इन्हां जूनियर पहलवानां ने पूरा साल गवा दिता है। नवें WFI ने यह फैसला इन्हां पहलवानां दे लाभ लई लिया सी जो जिला जां राज पद्धरी मुकाबले भी नहीं खेड सकदे सन। उन्होंने कहा कि नवी फैडरेशन भी मुअत्तल कर दिया गया है। इसनों अदालत के निर्देशों अनुसार चुनिया गया सी, पर इसनों काम करने की आग्ञा नहीं सी। मुअत्तली हटाई जानी चाहिए है, फैडरेशन काम करने की आग्ञा दी जानी चाहिए है। श्रोमणी अकाली दल के प्रधान सरदार सुखबीर सिंह बादल की अगवाई में अज चंडीगढ़ विखे कोर कमेटी की मीटिंग हुई, जिस विच शहीदी हफ्ते दौरान समुचे पार्टी के अहदेदारां ते संगत की शमूलियत ते योगदान की शलाघा की गई। सरबत दे भले की अरदास नाल शुरू हुई मीटिंग विच कमेटी वल्लों महत्वपूर्ण धार्मिक समाजिक राजनीतिक अते मौजूदा प्रशासनिक मामलों ते चर्चा की गई। मीटिंग तो बाद पत्रकारां नाल गलबात करदिआं सरदार सुखबीर सिंह बादल ने मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत मान की कारगुजारी ते वड्डे सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कहा कि भगवंत मान मुख्यमंत्री की जिम्मेवारी निभाउण दे समर्थ नहीं है ते इसने पंजाब नूं बर्बाद कर देना है। भगवंत मान ने पंजाब नूं तबाह कर देना। मैनूं तां डर है कि जिहड़े बाकी 3 साल
पता नहीं की करूगा, मिलना जाए इन्ना तबाह कर दूगा, बड़ा औखा हो जाना। ना इनू तजर्बा है, ना इनू कोई अकल है, ना इनू डिप्लोमैटिकली काम कराने का तरीका है। आज सोचता है कि मैनू बनाता हूँ मैं मुख्यमंत्री बन गया। मुख्यमंत्री बनना होर चीज है, मुख्यमंत्री की जिम्मेवारी संभालनी होर गल है, एक बहुत वड्डी जिम्मेवारी होंदी है, रिस्पोंसिबिलिटी होंदी है। हुण उह मजाकिया नहीं है, हुण सीरियस काम करन दी लोड़ है। पर मैनू अफसोस है कि इहदे सोच हले भी वह मजाकिया वांगू है।